Hello friends, welcome back to my channel and today we'll be discussing about mechanical key that also budget one. सस्ते में क्या मिल सकता है यार मैकेनिकल की में? बहुत दिन से मैकेनिकल की खरीदने का सोच रहा था यार, बट मैकेनिकल की नहीं, मैकेनिकल कीबोर्ड। बट यार ये डिसाइड नहीं कर पा रहा कि कौन सा खरीदूं। सस्ते में इसलिए खरीदना चाहता हूं क्योंकि पहले यूज करके तो देख लूं मैकेनिकल कीबोर्ड मेरे को पसंद है भी कि नहीं, क्योंकि मैं काफी वक्त से मेम्ब्रेन कीबोर्ड यूज कर रहा हूं। ये आप लोग सोच रहे होंगे, मैं उस बेसिस पे ये बता रहा हूं कि अगर आप सस्ता मैकेनिकल कीबोर्ड लेना चाहते हो तो आई थिंक मार्केट में तो ऐसे 1500-1600 रुपए में आपको मिल जा रहे हैं, बट यार उसमें मजा नहीं है। वैसे तो मैंने रेड ड्रैगन कुमारा भी यूज कर रखा है, मैंने कॉस्मिक बाइट भी यूज कर रखा है और एंट ई स्पोर्ट भी यूज कर रहा हूं, जिसमें सबसे सस्ता एंट ई स्पोर्ट ही है। इवन रेड ड्रैगन इज कॉस्टली एंड कॉस्मिक बाइट इज ऑल्सो कॉस्टली। एंट ई स्पोर्ट 1800 रुपए में आपको बहुत अच्छा कीबोर्ड मैकेनिकल मिल जाता है। और हम प्रेफर करते हैं भाई ब्लू स्विचेस। ब्लू स्विचेस क्यों यार? ब्लू स्विचेस, ब्राउन स्विचेस, रेड स्विचेस, यार मैं सारा लेकर देखूं कौन सा अच्छा है। देखो यार, अगर मैकेनिकल कीबोर्ड लेना चाहते हो, मतलब टैक्टाइल साउंड एंजॉय करना चाहते हो, तो भाई ब्लू स्विचेस ही लेना, और कोई कीबोर्ड आपको पसंद आएगा ही नहीं। भाई कीबोर्ड को फोकस में ले ले यार, बार बार मेरे को क्यों फोकस में ले रहा है? ये जो है आपका एंटी स्पोर्ट का कीबोर्ड, इसमें फ्लेक्स नाम की कोई चीज नहीं है, बिकॉज ये काफी हार्ड मटेरियल से बना हुआ है। पीछे जो प्लास्टिक है, ये कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड है नो डाउट, बट प्लास्टिक मटेरियल काफी हार्ड है, तो इतना आसान नहीं है इसको टूटना। प्लस सेकेंड थिंग, इसमें जो आपको ऊपर से जो मेटल यूज कर रखा है, आई एम नॉट श्योर वो एल्युमिनियम है या क्या, बिकॉज उस पर ये कोई आयरन मटेरियल हो सकता है, नॉट एग्जैक्टली एल्युमिनियम, बट उस पर कलर हो रखा है, दैट गिव्स इट्स अ प्रॉपर होल्ड। इसमें जो स्विचेस यूज कर रखे हैं, नॉर्मली जो आप मार्केट में कीबोर्ड्स देखते होगे उसमें जो स्विच आते हैं, उन स्विचेस में अगर आप देखोगे तो वो स्विचेस पे आप देखोगे तो स्विचेस पे एक्चुअली में प्रिंट होते हैं नंबर्स एंड कैरेक्टर्स। इसमें आपका डबल लेयर प्लास्टिक यूज किया गया है सो दैट कि वो नंबर्स एम्बेडेड हैं, तो भाई नंबर मिटने का तो चांसेस नहीं। एंड वन मोर पॉइंट, ये आपका मिलता है ब्रेडेड केबल के साथ, और हाँ, इसका वायर ऑलमोस्ट 1.5 मीटर लंबा है, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। कई बात मैं ना बोले कि भाई अपने वायर के बारे में बताया नहीं। वैसे तो इसके पैकेट में आपको कुछ खास नहीं मिलता, तो अनबॉक्सिंग करके कोई फायदा नहीं है, और मैंने वो बहुत पहले कर चुका था। तो इसमें आपको एक वारंटी कार्ड मिलता है, कोई वैसा प्रेम पत्र मिलता नहीं है जो लोग बोलते रहते हैं। इसमें कोई ऐसा प्रेम पत्र नहीं है, जो भी डिटेल आपके है वो बोर्ड के पीछे लिखा हुआ है, किन कीज का क्या फंक्शन है, इसके आरजीबी को कैसे कंट्रोल करें, प्लस फिर आरजीबी नहीं है यार, दूसरों का रिव्यू देख के मैं भी पागल हो चुका हूँ। ये कीबोर्ड में आरजीबी नहीं आता है, ये बैकलिट लाइट इफेक्ट के साथ है। और उसका मतलब क्या होता है कि जो आरजीबी होता है वो पर की में रेड, ब्लू, ग्रीन का कलर कॉम्बिनेशन अवेलेबल होता है, जिससे वो आरजीबी इफेक्ट क्रिएट करता है। बट इसमें आपको एक सिंगल लाइन में एक ही कलर होगा, एग्जांपल रेड, सेकंड लेन में अगर ग्रीन कलर है तो ग्रीन ही कलर होगा, बट वो भी खराब नहीं लगता है। आरजीबी के चक्कर में अगर 2000 रुपया एक्स्ट्रा पे करना है, तो भाई देखो मेरे पास, मैंने योसो का भी रिव्यू कर रखा हूं, जो 3,500-4 हजार रुपए का कीबोर्ड है। यू कैन सी द लिंक ओवर समवेयर एंड यू कैन गो एंड वॉच इट। उसको भी आप खरीद सकते हो 3,500-4 हजार रुपए के रेंज में, आपको वो भी एक अच्छा कीबोर्ड मिल जाएगा अगर आप बजट बढ़ाना चाहते हो। बट अगर मेरी बात मानो तो मैंने भी जब कीबोर्ड मैकेनिकल सबसे पहला खरीदा था तो वो एंट ई स्पोर्ट ही था। इसका एक बार आप साउंड जज कर लो कि भाई मैंने ब्लू स्विचेस में टैक्टाइल स्विचेस का साउंड कैसा होता है। थोड़ा सा आवाज ज्यादा करता है यार, लेकिन मजा भी इसी का है। तो अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड ले रहे हो और उसमें साउंड ना हो तो मजा क्या है? फ्रेंड्स, यू कैन इजीली चेंज द कलर ऑफ द बैकलाइट फ्रॉम फंक्शन F1, F2, F3, F4, F5, F6, 6 ऑप्शंस आर देयर। ये कीबोर्ड आपको फुल एंटी घोस्टिंग के साथ आता है, मतलब सारी कीज में एंटी घोस्टिंग एनेबल्ड है। अभी एंटी घोस्टिंग क्या होता है यार? लोग रिव्यूज में बोलकर तो चले जाते हैं, लेकिन बताते नहीं एंटी घोस्टिंग होता क्या है यार। एंटी घोस्टिंग मतलब ये है कि भाई अगर आप एक साथ गलती से 3-4 बटन दबा दो तो क्या कीज को रजिस्टर करेगा कि नहीं करेगा? कीज को रजिस्टर करेगा। एग्जांपल, आप डुअल प्लेयर गेम खेलना चाहते हो अपने सिस्टम पे, जिसमें एक साइड का कंट्रोल आपका भाई कर रहा है और एक साइड का मैं कर रहा हूं, तो आप इजीली उसको कर सकते हो। बट नॉर्मल कीबोर्ड्स में वो चीज नहीं पॉसिबल है। सो दैट्स व्हाट एंटी घोस्टिंग इज ऑल अबाउट। और हाँ यार, एक चीज तो इंपॉर्टेंट मैं बोलना ही भूल गया कि ये ऑटोमस स्विचेस के साथ आता है। ऑटोमस स्विचेस नॉर्मली अच्छे कीबोर्ड्स, HyperX और उन कीबोर्ड्स को डेवलप करने में अपने स्विचेस को यूज करता है, और 1800 के रेंज में ऑटोमे के स्विचेस लगे हैं, बहुत बड़ी बात है। सो थैंक्स अ लॉट फ्रेंड्स। अगर वीडियो को आपने देखा, प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।